क्या आपने कभी सोचा है कि अगर हम छींक ना सकते तो क्या होता? लेकिन दुनिया में एक ऐसा जानवर है जो कभी नहीं छींकता। जी हाँ, मछली कभी नहीं छींकती। सोचिए, कितनी मस्त लाइफ है। न छींकने की टेंशन, न ब्लेस यू कहने का झंझट। अगर हम इंसानों को भी छींक नहीं आती तो क्या होता? आओ देखते हैं। आज तेरे चाचा जी तुझे याद कर रहे थे। क्यों झूठ बोल रही हो मम्मी? मुझे तो कोई छींक नहीं आई। बेटा ठंड में मत जाओ, सर्दी हो जाएगी। मुझे सर्दी नहीं लगेगी क्योंकि मुझे छींक ही नहीं आएगी।